HVAC टेक्नोलॉजी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके लिए जो HVAC से रिलेटेड वीडियो लेके आए हैं वो वीडियो डस्ट कलेक्टर से रिलेटेड है। दोस्तों ये डस्ट कलेक्टर हम किसी ऐसी जगह पे इस्तेमाल करते हैं जहां हवा में पार्टिकल ज़र्रात होते हैं, किसी भी डेंजरस ज़र्रात भी कह सकते हैं उसको, या जहाँ पे फैक्ट्रीज़ में लेथ मशीन्स वगैरह या कोई और भी मशीनरी होती है जहाँ पे हवा में डस्ट के पार्टिकल्स वगैरह होते हैं, तो उसकी सफाई के लिए हम ये डस्ट कलेक्टर इस्तेमाल करते हैं। इसको हम किसी भी HVAC सिस्टम, चाहे वो AHU है, FCU है, या उसकी किसी स्प्लिट AC या कोई भी आप HVAC से रिलेटेड सिस्टम इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उस सिस्टम से पहले रिटर्न एयर डक्ट पे हम ये सिस्टम इस्तेमाल करते हैं ताकि जो वो उस सिस्टम से पहले हमारी डस्ट में जो पार्टिकल हैं वो हमारे इस डस्ट कलेक्टर में आ जाएं, तो जो साफ़ एयर है वो हमारे HVAC सिस्टम को जाए। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको इस डस्ट कलेक्टर के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों ये हमारी जो रिटर्न सर्व्ड एरिया से जिसमें डस्ट के पार्टिकल्स हैं, ये वहाँ से एयर आ रही है और ये हमारे इस शेल में हमारे डस्ट कलेक्टर के एंटर हो रही है। ये आप देख रहे हैं इस जगह से ये हमारे एंटर होगी हमारे इस डस्ट कलेक्टर में। उसके बाद ये दोस्तों आप ये देख रहे हैं हमारे अंदर इसके फ़िल्टर्स वगैरह लगे हुए हैं। ये आप देख रहे हैं ये फ़िल्टर्स लगे हुए हैं डस्ट कलेक्टर में। जो डस्ट के पार्टिकल्स इस हवा में हैं वो इन फ़िल्टर्स के ऊपर आ जाएंगे और जो साफ़ है इसमें से जो एयर गुजरेगी वो साफ़ हो जाएगी, और इसमें से जो ऊपर वाले हिस्से में साफ़ एयर गुजरेगी वो हमारे इस ब्लोअर के ज़रिए हमारे चले जाएगी HVAC सिस्टम में। तो इससे जो एयर यहाँ से इसमें जो फ़िल्टर गंदे हो गए, ये आप देख रहे हैं डस्ट के पार्टिकल इस फ़िल्टर के ऊपर आ जाएंगे। इसके ऊपर वाले हिस्से में एयर के हाई प्रेशर एयर के वाल लगे हुए हैं जो इस फ़िल्टर को साफ़ करने के लिए हमारे मोटराइज सिस्टम से कंट्रोल होते हैं। जैसे ही इसकी एक हद तक इसमें से एयर गुजरना बंद हो जाएगी तो वो हमारे ऑपरेट कराएंगे सोलिनॉइड वाल को। जैसे ही वो वाल की ऑपरेट होंगे तो इसमें से हाई प्रेशर एयर गुजरेगी और जितनी भी डस्ट होगी वो यहाँ से नीचे की तरफ इस वाले शेल में आ जाएगी। ये आप देख रहे हैं इस शेल में हमारी डस्ट, ये आप देख रहे हैं नीचे डस्ट आई हुई है पहले ही ऑलरेडी। ये जो डस्ट है इस जगह से हम डस्ट को बाहर निकाल लेंगे तो हमारा ये सिस्टम, उसके बाद ये हमारे HVAC सिस्टम को चली जाएगी डस्ट। ये हमारा ब्लोअर लगा हुआ है जो हमारी रिटर्न एयर को हाई प्रेशर सेक्शन कर रहा है और इस फिल्टर में से गुजार के हमारे दोबारा HVAC सिस्टम को, ये आप देख रहे हैं इसके साथ ही हमारा जो ये जो एयर आ रही है उसके बाद ये हमारे एयर हैंडलिंग यूनिट की इनलेट में मिक्स होगी। उसके बाद ये हमारी चली जाएगी दोबारा सर्व्ड एरिया यहाँ, यानी जहाँ पे एयर कंडीशनिंग की रिक्वायरमेंट है। AHU उसको ठंडा या गर्म कर देगा, अगर तो चिल वाटर पे चल रहा है, कूलिंग मूड पे चिलर्स चल रहे हैं तो ये एयर हैंडलिंग यूनिट कूलिंग करेगा, अगर चिलर्स हीटिंग मूड पे हैं तो ये एयर हैंडलिंग हीटिंग का काम करेगा। तो दोस्तों ये डस्ट कलेक्टर इस मकसद के लिए हम